हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरकारी जॉब ज्ञान पे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2017 के बारे में। स्किल टेस्ट डेट और टाइपिंग टेस्ट डेट आपका कब तक होगा। तो दोस्तों, कुछ अपडेट लेके आए हम आपके लिए यहाँ पे, तो वीडियो को अंत तक देखें ताकि जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए यहाँ पे लेके आए वो आपको पूरी मिल सके। और दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको एसएससी सीएचएसएल के साथ साथ अन्य गवर्नमेंट एग्ज़ाम की लेटेस्ट अपडेट मिल सके। तो जैसे कि दोस्तों, कई छात्रों का हमारे पास बार बार क्वेश्चन आ रहा था, सर जो हमारा स्किल टेस्ट डेट है या टाइपिंग टेस्ट डेट है वो कब तक होगी। तो दोस्तों, अभी एसएससी ने फ़िलहाल कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं निकाला है यहाँ पे, लेकिन दोस्तों जो टेंटेटिव डेट पहले हम बता रहे थे आपको कि अगस्त में आपका टाइपिंग टेस्ट होना है, लेकिन दोस्तों अब अगस्त में आपका मुश्किल है यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट, क्योंकि आपको लगभग 15 से 20 दिन पहले यहाँ पे एक नोटिस आएगा आपके लिए कि टाइपिंग टेस्ट होने वाली है। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं लग रहा है जो आपका जो टाइपिंग टेस्ट का नोटिस है वो अगस्त के 3rd या 4th वीक तक आ जाएगा और लगभग आपकी जो टाइपिंग टेस्ट है वो सितंबर में होना है। तो दोस्तों, आप अपनी तैयारी करते रहिए यहाँ पे बिल्कुल। और एसएससी सीएचएसएल 2018 की आंसर की ऑफिशियल वो भी निकल चुकी है, आप अपने मार्क्स देंगे वहाँ पे और अपने मार्क्स हमारे साथ शेयर करें। तो दोस्तों, यही कुछ खास बड़ी लेटेस्ट अपडेट हम आपके लिए यहाँ पे लेके आए। और एसएससी एमटीएस का एग्ज़ाम होने वाला है 2 तारीख से। तो दोस्तों, आपका यहाँ पे थोड़ा सा डिले होने हैं टाइपिंग टेस्ट में। तो दोस्तों, आप अपनी तैयारी करते रहिए यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट की अच्छे से, और जैसी लेटेस्ट आएगी सबसे पहले हम आपको यहाँ पे जानकारी प्रोवाइड करवा देंगे जो आपके टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट से रिलेटेड होगी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे हमारे चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।